Hello students, today the topic which we are going to start is ear, and I hope all of you might understand that ear is the structure which from which we can hear. But in this video we are going to discuss that ear is an organ not only for hearing, it also balances our body. So in this video we are going to discuss different structure, different parts of the ear, and we are going to discuss functions of ear, that is hearing, and along with the hearing it also helps in balancing of the body. So today's topic is structure of ear. Human ear is divided into three parts, that is called external ear. This is external ear. This is another part of external ear. Okay, so this entire structure is external human ear. This structure which is visible to us, ये जो कान पकड़ के टीचर आपको घुमाती है, this part is called pinna. So this part is pinna, and the part inside it is auditory canal. Auditory canal और ear tube भी बोलते हैं. This pinna is made up of cartilage, and you know that in cartilage there is no blood vessels. उसके अंदर blood vessels नहीं होते हैं. Auditory canal is a tube through which air passes or the sound vibrations passes. Now pinna is designed in such a way that it can collect maximum amount of sound. Okay. Now from here sound enters into auditory canal. And here we have this ear drum. This part is called ear drum, or scientifically this ear drum is known as tympanic membrane or tympanum. Now what is tympanic membrane or what is tympanum, let's understand. Isko aap hindi mein kaan ka parda bolte ho. Do you know what is the size of tympanic membrane? The size of the tympanic membrane is the diameter of a pencil. आपकी पेंसिल के डायमीटर के जितना बड़ा होता है टिम्पैनिक मेम्ब्रेन. और फिर उसमें डॉक्टर बोलता है आपके कान में सुराग हो गया है. पता नहीं कितना बड़ा सुराग होगा, सोचने की बात है ना. बट टिम्पैनिक मेम्ब्रेन में होल हो जाता है. एंड व्हेन वी हैव होल इन द टिम्पैनिक मेम्ब्रेन देन वी हैव टू गो फॉर अ माइनर सर्जरी दैट इज कॉल्ड टिम्पैनोप्लास्टी. And in tympanoplasty, we do grafting. हम यहाँ से स्किन के पीछे से यहाँ से थोड़ा सा स्किन लेते हैं और टिम्पैनम के ऊपर उसको ग्राफ्टिंग करते हैं ताकि हम उस होल को बंद कर सकें. नहीं तो क्या होगा, साउंड वाइब्रेशन यहाँ से जाएगी और बाहर निकल जाएगी, वो आपके ब्रेन तक नहीं पहुँचेगी. ओके, सो दिस इज द पार्ट ऑफ आउटर ईयर. नाउ इन आउटर ईयर हियर वी हैव one another part that is called ear wax. यहाँ पर एक part है जिसको हम क्या बोलते हैं, ear wax. Now what is the function of ear wax? Ear wax collect the, let's write down here, ear wax. This ear wax collect the dust particles and prevent the ear from the dust and germs. Now we will talk about middle ear. In middle ear there are two parts, ear ossicles and eustachian tube. So let's draw ear ossicle. This is a one bone in ear ossicle. There are three bones. One, iska handle kisse juda hua hai, malus se juda hua hai, and this is called, this bone is called malus. Okay, now from here another bone is attached, that is called incus. This bone is called incus. And then here we have another bone that is called stapes. So what are the name of three ossicles? That is miss. आपको क्या याद रखना है, miss. Mrs. Smita Agrawal, no, not Mrs. Smita Agrawal. Miss means M for malus,
आई फॉर इंकस एंड एस फॉर स्टेप्स. ओके, मेनस इज द लार्जेस्ट बोन ऑफ ईयर व्हाइल स्टेप्स इज द स्मॉलेस्ट बोन ऑफ इंटायर बॉडी. ओके, नाउ फ्रॉम हियर देयर इज अ ट्यूब अराइज एंड दैट इज कॉल्ड यूस्टेशियन ट्यूब. यूस्टेशियन ट्यूब, दिस यूस्टेशियन ट्यूब इज वेरी इंपॉर्टेंट. कभी सुना है व्हेन इन विंटर योर दादाजी यूज टू से, योर ग्रैंड पेरेंट्स यूज टू से, अरे कान ढक कर जाओ, ये कैप में तो आपके कान नहीं ढकते हैं तो ठंड कैसे बचाएगी. अब ठंड का कान से क्या कॉन्सेप्ट है? एक्चुअली ये जो ईयर का पार्ट है, मिडिल ईयर का पार्ट, दैट इज कनेक्टेड विद द थ्रोट विद द हेल्प ऑफ यूस्टेशियन ट्यूब. नाउ व्हाट इज द फंक्शन ऑफ यूस्टेशियन ट्यूब? यूस्टेशियन ट्यूब बैलेंस द एयर प्रेशर ऑन आइदर साइड ऑफ टिम्पैनिक मेम्ब्रेन. फिर से सुनिए, इट बैलेंस द एयर प्रेशर ऑन द आइदर साइड ऑफ द टिम्पैनिक मेम्ब्रेन. सो वी कैन से इट हेल्प्स टू बैलेंस द एयर प्रेशर. ओके, वेयर इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, व्हेन यू ऑन फ्लाइट मेनी ऑफ द टाइम्स यू हर्ड दैट इफ यू आर फीलिंग प्रेशर, इफ यू आर फीलिंग अनइजी, इफ यू आर फीलिंग डिजीनेस, इफ यू आर फीलिंग लाइक दैट कि वोमिटिंग का ऐसा फील हो रहा है, कान में ईयरबड्स लगाइए, ठीक है, ताकि हम एयर प्रेशर को बैलेंस कर सकें. सो दिस इज द फंक्शन ऑफ यूस्टेशियन ट्यूब. सो इन मिडल ईयर वॉट वी हैव डन, वी हैव डन थ्री बोन्स, मैलस, इंकस एंड स्टेप्स, एंड हेयर वी हैव यूस्टेशियन ट्यूब. Now I will rub this labeling from here because I have to draw something else. So from here I am rubbing this, and here we have the part of internal ear. Here we have a set of three semicircular canal, and then we have a snail-like structure that is called cochlea. So here we have semicircular canal, and cochlea, and from cochlea nerves are arise, and these nerves are called auditory nerves. In nerves को हम क्या बोलते हैं? Auditory nerves बोलते हैं. Okay. So what is the part of internal ear? In internal ear we have discussed semicircular canal. In internal ear we have discussed cochlea, and we have discussed auditory nerves. Now we are going to discuss semicircular canal in detail, but let's understand these semicircular canals helps to balance your body when you are in dynamic condition. जब मैं चल रही हूँ उस टाइम पे मेरी जो बॉडी को बैलेंस मिल रहा है, दैट इज बिकॉज ऑफ सेमी सर्कुलर कैनाल. इन लास्ट चैप्टर वी हैव डिस्कस्ड दैट दैट बैलेंस इज प्रोवाइडेड बाय सेरिबेलम. यस, दैट बैलेंस इज प्रोवाइडेड बाय सेरिबेलम ऑल्सो. सो देर आर टू पार्ट्स इन द बॉडी विच हेल्प्स इन कोऑर्डिनेशन एंड बैलेंसिंग ऑफ द बॉडी, दैट इज सेरिबेलम एंड अनदर वन इज द सेमी सर्कुलर कैनाल. बट सेमी सर्कुलर कैनाल पर जब भी क्वेश्चन होगा तो स्पेसिफिकली मेंशन होगा एट द टाइम ऑफ डायनेमिक इक्विलिब्रियम. ओके, नाउ इन दिस पार्ट, ये जो पार्ट है, दिस इज पार्ट इज कॉल्ड सेक्युलस एंड यूट्रिकुलस, एंड दिस सेक्युलस एंड यूट्रिकुलस बैलेंस योर बॉडी ड्यूरिंग स्टैटिक बैलेंस व्हेन यू आर इन द रेस्ट पोजिशन. व्हाट इज द फंक्शन ऑफ दिस कॉक्लिया? वी आर गोइंग टू डिस्कस कॉक्लिया इन डिटेल, बट दिस कॉक्लिया हेल्प्स टू हेल्प्स इन हियरिंग. इसके अंदर ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई होते हैं. ओके, दिस वी विल डिस्कस, एंड दिस ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई हेल्प्स टू हियरिंग. ये हमें सुनने में हेल्प करते हैं, और यहाँ से जो इम्पल्स क्रिएट होते हैं दे विल एंटर इन टू ऑडिटरी नर्व्स. ऑडिटरी नर्व्स कैरी मैसेज टू ब्रेन. ब्रेन के कहाँ पर जाएगा मैसेज? टेम्पोरल लोब में जाएगा, एंड इन टेम्पोरल लोब वी आर able to understand what we are hearing. जो हम सुन रहे हैं हम उसको understand कर पाते हैं. So this is the basic structure of ear. Now we are going, in next video we are going to discuss this structure further in detail.
वी विल डिस्कस ऑल दीज बोन्स अगेन. वी आर गोइंग टू डिस्कस सेमी सर्कुलर कैनाल एंड कॉक्लिया अगेन एंड वी आर गोइंग टू डिस्कस हाउ ऑडिटरी नर्व्स कैरी मैसेज फ्रॉम ईयर टू ब्रेन. टिल देन वॉट यू आर सपोज टू डू, रिवाइज दिस डायग्राम, रीड दिस टेक्स्ट फ्रॉम योर बुक एंड लीव योर क्वेरी हियर सो आई कैन डिस्कस इन द नेक्स्ट वीडियो. टिल देन टेक केयर, गुड बाय.